क्या भैया, देख के ही पेट भर लोगे या कुछ लोगे भी? ये ज्वार का क्या दाम है? ये 3 सिक्कों का 1 सेर मिलेगा। और ये बाजरा? ये 2 सिक्कों में 1 सेर मिलेगा। बांधू? नहीं, हम गेहूं खरीदेंगे। गेहूं 2 सिक्कों में 1 सेर मिलेगा। 2 सिक्कों में 1 सेर? अरे भैया, जिस भाव में जमींदार से मिलेगा उसी भाव में तो बेचेंगे। इसके यहाँ तो कीमतें आसमान से भी ऊंची हैं। लगता है तुम भी तो आसमान से ही टपक आए हो। जेब में एक फूटी कौड़ी नहीं, चले आए आगरा बाजार खरीदने। लेना हो तो लो, वरना आगे का रास्ता नापो। बदतमीज, जानते हो तुम किससे मुखातिब हो? मुखातिब? आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। हाँ, चलिए चलिए, आइए आगे बढ़े। आगे पूछते हैं। आगे बढ़ो।